अब वक्त है उस ताजगी, उस ऊर्जा और उन सपनों का जो कल का भविष्य है। निर्भया ट्रस्ट हमेशा से अनुभवी बरगद की छांव और नए पौधों की खुशबू दोनों को सहेजने का प्रयास करता रहा है। अब शुरू होता है हमारा ओपन माइक सत्र। हमारे सामने शहर के 11 उभरते हुए सितारे हैं जो अपने शब्दों से आज अपनी पहचान बनाने आए हैं। मैं इस सत्र में अध्यक्षता करते हुए आप सभी श्रोताओं से निवेदन करती हूँ कि इन युवाओं का उत्साह तालियों के साथ बढ़ाते रहें। चलिए बिना किसी देरी के इस सिलसिले की शुरुआत करते हैं। शब्दों की गहराई और आवाज का सलीका जिनमें खास है। परमजीत की लेखनी में साहित्य का एक अलग ही एहसास है। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ श्री परमजीत सिंह जी को। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरे। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरे। ये कविता उस नैन मेरी दुल्हन की है जिसके ससुराल में उसकी पहली होली है और उसके प्रियवर देश की सेवा में लगे हुए हैं। न जाने कब ये जागेंगे मेरे सपनों के अंधेरे। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरे। क्या रंग अबीर, क्या रंग गुलाल, क्या रंग अबीर, क्या रंग गुलाल, क्या रंगों की अभिलाषी। रंग जाऊंगी तेरे आलिंगन में, हूँ तेरे स्पर्श की प्यासी। रंग जाऊंगी तेरे आलिंगन में, हूँ तेरे स्पर्श की प्यासी। मनोभाव समेट कर प्रतीक्षा में हूँ तेरे। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरे। होली गीत की ताने मेरा मन व्याकुल कर जाए। होली गीत की ताने मेरा मन व्याकुल कर जाए। कब आएगा रंग रूठ तेरा, कब आएगा रंग रूठ तेरा, मेरी सखियां पूछने आए। नख से शिख तक आस में, नख से शिख तक आस में, कब रंग जाऊं संग तेरे। नख से शिख तक आस में, कब रंग जाऊं संग तेरे। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरे। बस ये लास्ट लाइनें हैं। तुम हो सरहदों पे, तुम हो सरहदों पे मेरे देश के सेवादार। तुम हो सरहदों पे मेरे देश के सेवादार। तेरी चरण धूल से रंगना है मैंने जीवन का आधार। तेरी चरण धूल से रंगना है मैंने जीवन का आधार। ये रंग रूप, ये वेशभूषा, ये रंग रूप, ये वेशभूषा, जोगन सा बिन तेरे। बसंत बहार क्या आएगी, बेरंग जीवन में मेरी। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। हमारी अगली प्रतिभागी जो कि एक शिक्षिका है, सरलता और भावुकता जिनकी कविताओं की पहचान है, प्रेमलता जी के शब्दों में छिपी एक गहरी मुस्कान है। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ श्रीमती प्रेमलता जी का। खुशबू से भरी शाखा हूँ, लफ्जों में नम्रता रखती हूँ, भेद लेती हूँ शब्दों की बानों से, भेद लेती हूँ शब्दों की बानों से। प्रेम में आनंद लेती हूँ, लता में विस्तार हूँ। प्रेम में आनंद हूँ, लता में विस्तार हूँ। इस नाचीज को प्रेम लता कहती हूँ। माँ शारदे को मेरा नमन, यहाँ उपस्थित सभी को मेरा प्रणाम।
अपनी बातों को आगे बढ़ाती हूँ और होली में फागुन के फगुआ के रंग घोलती हूँ। मौसम ने रंग बदला, नजरिया सारी बदली। मौसम ने रंग बदला, नजरिया सारी बदली। चकई चकवा से बोली, आई मिलन की होली। देखो आई मिलन की होली। मनोहार करो फगुनी के, शीतल मंद प्रीत पुकार के। मनोहार करो फगुनी के, शीतल मंद प्रीत पुकार के। पुष्प खिले पलाश के, पुष्प खिले पलाश के। प्रेम बुलाए रस सुधा के। देखो आई मिलन की होली, देखो आई मिलन की होली। फूलों की होली, रंगों की होली। फूलों की होली हो, रंगों की होली हो, समर्पण नेक विचारों की होली। आओ सब मिल खेले प्रेम की होली। आओ सब मिल खेले प्रेम की होली। देखो आई मिलन की होली। सरसों फूली भाव स्नेहित, सरसों फूली भाव स्नेहित। देखत बौरत झोलती डाली, देखत बौरत झोलती डाली। राग बसंती पत्ते गाते, पतझड़ बहारों की बोली। राग बसंती पत्ते गाते, पतझड़ बहारों की बोली। देखो आई मिलन की होली, देखो आई मिलन की होली। गोरे काले सब पर चढ़ा फगुआ, सबका बदला मिजाज। गोरे काले सब पर चढ़ा फगुआ, सबका बदला मिजाज। छोटे बड़े सब पर चढ़ा फगुआ, सबका अलग अंदाज। देखो आई मिलन की होली, देखो आई मिलन की होली। मौसम ने रंग बदला, नजरिया सारी बदली। चकई चकवा से बोली, आई मिलन की होली। देखो आई मिलन की होली, देखो आई मिलन की होली। धन्यवाद। आपका बहुत बहुत धन्यवाद प्रेमलता जी। हमारे अगले प्रतिभागी जो कि एक पूर्व नौसेना के अधिकारी रह चुके हैं, जिज्ञासा और सरोकारों की आवाज देते हैं आलोक। अपनी रचनाओं से समाज को दिखाते हैं नया लोक। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ श्री आलोक तिवारी जी का। चले थे बड़े बनने, नाकाम हुए रास्ते में। आप तो वही रहे, सितार रह गए बस्ते में। चारों ओर गोलीबारी है, चारों ओर गोलीबारी है। पैजामा पर झोली बारी है। खुश रहना सीख लीजिए, यही तो दुनियादारी है। वे तो शराबी हैं, वे तो शराबी हैं, उनका कहाँ ठिकाना है। कभी इस जगह तो कभी उस जगह, उनका पता मैं खाना है। हमारे अगले प्रतिभागी जो कि पेशे से एक वकील हैं, जो आज के युवाओं के भाव अपने शब्दों से बयान करते हैं। युवा जोश और मौलिकता का अद्भुत संगम लाते हैं। सौरभ अपनी रचनाओं से हर महफिल में जान फूंक जाते हैं। मैं मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी सौरभ कुमार ओझा जी का। तो हम आमतौर पर देश के हाल पर ही लिखते हैं। तो पहले 2 पंक्ति उसके बारे में, फिर होली के बारे में, ठीक है। तो अभी तो तुम्हें गलती लगेगी, अभी तो तुम्हें गलती लगेगी, रोते तुम आओगे उस दिन। होगी गाड़ी किसी और की और बेटा तुम्हारा मरेगा जिस दिन। अभी तो तुम्हें गलती लगेगी, रोते आओगे तुम उस दिन। होगी गाड़ी किसी और की और बेटा तुम्हारा मरेगा जिस दिन। अब होली के लिए जो लिखे हैं उस पे आते हैं। ये मतलब एक स्टोरी लाइन चल रहा है। बच्चा है, बच्चा धीरे धीरे बड़ा होगा तो बचपन में उसे क्या सिखाते हैं, फिर होली के मायने उसके लिए कैसे बदलते हैं,
उस लय में हम चलते जाएंगे, ठीक है। तो पहले हमें बचपन में क्या सिखाया जाता है? हो होलिका का भस्म होना, हो होलिका का भस्म होना या प्रहलाद का प्रभु के लिए रोना। होली बस एक चीज सिखलाती है, बुराई को खत्म कर अच्छाई, बुराई को खत्म कर अच्छाई को मोक्ष दिलवाती है। उसके बाद बच्चा बड़ा हो गया है, अब उसके दोस्त यार हो गए हैं, थोड़ा ठंडाई पी लेता है, थोड़ा आंखें चार कर लेता है किसी से। तो उस बारे में कुछ पंक्तियां लिखी थी, हो ठंडाई में भांग तो क्या बात है, हो ठंडाई में भांग तो क्या बात है, हो रंगों की बरसात तो क्या बात है, मासूक हो साथ तो मासूक हो साथ तो क्या बात है, देख हमें हो राधा कृष्ण की बात तो क्या बात। तो इसके बाद जो है लड़के का दिल टूट गया, क्योंकि जो लड़की थी वो मान तो गई, पर वो बोल रही है समाज को नहीं बताना है, छुपा कर प्रेम करेंगे, समाज के सामने तुमसे लड़ेंगे। तो उसके लिए कुछ चंद पंक्तियां थी कि लोगों को बस चाटा दिखा, लोगों को बस चाटा दिखा, हमें तो दिखा उनके हाथों से रंगना। लोगों को बस चाटा दिखा, हमें तो दिखा उनके हाथों से रंगना। ना दिखा लोगों को नजरों का मिलना, ना दिखा लोगों को नजरों का मिलना, और ना दिखा उनके हाथों में मेरा दिया हुआ कहना। अब जो उनकी मासूक थी उन्हें छोड़कर किसी और के साथ विदा हो गई, छोड़ ही दी, दिल एकदम टूट चुका है लड़के का। तो वो लिखता है, मेरे लिए भी रंग लगा देता मैं भी उसके माथे पर, अच्छा मार्क्स दे देंगे, रंग लगा देता मैं भी उसके माथे पर, अगर सिंदूर किसी और के नाम का ना होता। रंग लगा देता मैं भी उसके माथे पर, अगर सिंदूर किसी और के नाम का ना होता। अगर ना छोड़ती वो मुझे बीच में खाने पर, अगर ना छोड़ती वो मुझे बीच में खाने पर, ये कलम आज किसी काम का ना होता, ये कलम आज किसी काम का ना होता। इसके बाद जो बच्चा था वो अकेला हो चुका है, अकेला होने पर सबको क्या याद आते हैं? भगवान याद आते हैं। तो वो अपने आराध्य के आलिंगन में जा चुका है और वो बस अब उन्हीं की आराधना करता है, उन्हीं के साथ होली खेलता है। तो अंत में 2 लाइन उस पे लिखी है कि सब खेलते हैं रंगों की होली पर हम कुछ अलग हो जाते हैं। सब खेलते हैं रंगों की होली पर हम कुछ अलग हो जाते हैं। महाकाल के भक्त हैं, भस्म और भभूत में खो जाते हैं, भस्म और भभूत में खो जाते हैं। हर हर महादेव। बहुत बहुत धन्यवाद सौरभ। हमारी अगली प्रतिभागी टाटा स्टील में कार्यरत हैं। कविताओं में शब्दों का सामंजस्य जिनकी कला में दिखता है। चंदन अंजू मिश्रा का हर शब्द दिल की गहराइयों से कुछ लिखता है। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ सुश्री चंदन अंजू मिश्रा को। तो अपने परिचय में मैं यही कहूंगी कि अपने लिए भी मैं गजलें लिखती हूँ, खुद के लिए। तो अपने लिए मैंने लिखा है कि सुंदर आंखों वाली लड़की, प्यारी बातों वाली लड़की, तुमसे ही ये जग रोशन है, ऐसी मुस्कानों वाली लड़की। और खुद की खातिर लड़ना सीखो, खुद की खातिर लड़ना सीखो, रूखे हाथों वाली लड़की। और वो कहता है बाल न बांधो, वो कहता है बाल न बांधो, लंबे बालों वाली लड़की। बहुत शुक्रिया। तो आज की मेरी जो कविता है उसके परिचय में मैं अपने गीत का एक क्षण पढ़ूंगी। लोग कहते हैं परिचय में प्रतिभा मैम ने मुझसे कहा था कि अपनी कविता का परिचय मत दिया करो, तो इसीलिए कविता के परिचय में गीत की कुछ पंक्तियां कि प्रीति के पृष्ठ पर प्रियतम के संग, प्रीति के पृष्ठ पर प्रियतम के संग संग नूतन से रंग बिखेरे सखी। और द्वार दर्पण देहरी दीपक ने देखे, द्वार दर्पण देहरी दीपक ने देखे, देखे रूप रास के बहुतेरे सखी। किंतु विरह पड़ रहा प्रेम पर भारी, बीत रही है ऐसे मेरी ऋतुएं सारी। किंतु विरह पड़ रहा प्रेम पर भारी,
बीत रही है ऐसे मेरी ऋतुएं सारी। तो मैंने रंग पर कुछ लिखा कि लाल हुई जाती है धरा पलाश की चादर लिए, लाल हुई जाती है धरा पलाश की चादर लिए, रंग लिए गगन सुहावन फागुन का संदेश दिए, रंग लिए गगन सुहावन फागुन का संदेश दिए। केसर झटक कर बिखरा है जगह जगह पर गलियों में, केसर झटक कर बिखरा है जगह जगह पर गलियों में, नव पल्लव आने की उम्मीद है हर पुष्प में हर कलियों में, नव पल्लव आने की उम्मीद है हर पुष्प में हर कलियों में। यही उम्मीद का रंग, यही उम्मीद का रंग अब बैठा जाता है कजरे सा, यही उम्मीद का रंग अब बैठा जाता है कजरे सा। श्रृंगार प्रतीक्षा का किया, श्रृंगार प्रतीक्षा का किया और बालों पर सजाया गजरे सा। एक रंग है स्वप्नों का, एक रंग है स्वप्नों का, साजन मेरे मैं उसमें हूँ पूरी, एक रंग है स्वप्नों का साजन मेरे मैं उसमें हूँ पूरी। दूजा रंग हकीकत का मीलों की है जिसमें दूरी, और दूजा रंग हकीकत का मीलों की है जिसमें दूरी। पर रंग गगन का नीला है उनका भी और मेरा भी, पर रंग गगन का नीला है उनका भी और मेरा भी। जोड़ देता दोनों का हृदय, जोड़ देता दोनों का हृदय इस अंबर का डेरा भी। और सात वचन धरा को साक्षी मान कर हमने लिए, सात वचन धरा को साक्षी मान कर हमने लिए, और रंग लिए गगन सुहावन फागुन का संदेश दिए। और आखिरी है कि सीता जैसे राम के रंग, सीता जैसे राम के रंग, रुक्मिणी है श्याम के रंग, सीता जैसे राम के रंग, रुक्मिणी है श्याम के रंग। अधिकार उस सिंदूर का दो तब तो ही हमें भरे उमंग, अधिकार उस सिंदूर का दो तब तो ही हमें भरे उमंग। मैं नदियासी हर बूंद में सागर का रंग समाया है, मैं नदियासी हर बूंद में सागर का रंग समाया है। अक्षर अक्षर में मेरे तेरा, अक्षर अक्षर में मेरे तेरा रंग निखर कर आया है। और मेरी हर कविता में, मेरी हर कविता में तुम्हारे रंग सम्मिलित किए, मेरी हर कविता में तुम्हारे रंग सम्मिलित किए, रंग लिए गगन सुहावन फागुन का संदेश दिए। बहुत बहुत आभार, बहुत आभार। बहुत बहुत धन्यवाद चंदन। अब हमारी अगली प्रतिभागी जो कि छात्रा हैं, मगर साथ ही लेखनी में इनकी काव्य संग्रह शब्द वीणा है। नई पीढ़ी और सोच नहीं मगर बोल संस्कारी बोलती हैं। वैष्णवी अपनी कविताओं से शब्दों के मोती तोलती हैं। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ सुश्री वैष्णवी सिंह को। प्रेस मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ वंदना जी का और मेवा ट्रस्ट का। मेरी कविता का शीर्षक कुछ इस तरीके से है, मेरा शहर जमशेदपुर पर मैंने लिखा है जो कि बहुत हद तक बदल रहा है। मेरा शहर जमशेदपुर रंग बदल रहा है, खूबसूरत रंगों में घुल रहा है। मेरा शहर जमशेदपुर बदल रहा है, दिल्ली की सुबह और मुंबई की शाम आ रही है, अब रोशनी हो रही है, महफिलें सज रही हैं। मेरा शहर जमशेदपुर बदल रहा है, बदलाव में हम सब साथ चल रहे हैं, जमशेदपुर को एक नई पहचान दे रहे हैं, खामोशी को अल्फाज दे रहे हैं, हर सोच को हम जगह दे रहे हैं। हम जमशेदपुर से हैं, अब हम भी अलग अंदाज में जी रहे हैं।